आज मैं आपको RJ45 पिन लगाने का तरीका बताता हूँ। सबसे जो बेस्ट और इजी तरीका है वो आपको बताऊँगा। सबसे पहले जो आपकी ये स्लीव है जो कि वाटर प्रूफ और है, इसको आपने सबसे पहले ऐसे डाल देना। ये सबसे पहला काम आपने करना है, ये आपने भूलना नहीं। इसमें ये एक प्रोटेक्टिव फाइबर होता है, इसको हम काट लेंगे। ये केबल आप ट्राई करेंगे थोड़ी ज़्यादा काट लें ताकि आपको काम करने में जो है ना वो ईजी हो। और ये जो बीच में सेपरेटर है, इसको हम काट लेते हैं। इसको अनफोल्ड करेंगे, अनट्विस्ट सॉरी करेंगे। अभी आपने क्या करना है, एक स्क्रू ड्राइवर लेके अपनी केबल को स्ट्रेट कर लेना। जितना स्ट्रेट करेंगे उतना जो है वो बेटर है। अब जो इसकी कलर कोडिंग है वो हम टाइप बी यूज़ करेंगे। ऑरेंज वाइट ऑरेंज, ग्रीन वाइट ब्लू, और ब्लू वाइट ग्रीन एंड ब्राउन वाइट ब्राउन। इसको अच्छे से सीधा कर लें और दोबारा एक दफ़ा देख लें कि आपकी कलर कोडिंग ठीक है। ओके, अभी हम जो एक्सेस केबल है उसको हम काट लेते हैं। और ये जो RJ45 कनेक्टर है, अगर आप देख सकें तो इसके इधर होल हैं जिसके अंदर से केबल जो है वो बाहर आ जाएगी आपकी। तो इसको हम ऐसे डालेंगे। अब ये होल्स का फ़ायदा ये होता है, एक तो आपकी केबल इधर बाहर आ गई, आपको कलर कोडिंग जो है वो दोबारा आप देख सकते हो फाइनली। और यहाँ से आपकी जो स्लीव है वो भी अंदर चली जाएगी, ये आप देख सकते हैं। तो इसको अब हम क्रिम्प कर लेते हैं। यहाँ से ये केबल बाहर आ गई। ये आपकी केबल क्रिम्प हो गई है। अब आप इसको ऐसे करके इस इधर से टाइट करेंगे। और टाइट तब करेंगे जब आप अपना कनेक्शन कैमरे के साथ इधर लगा लें, फिर इसको अंदर करके इसको टाइट कर। तो ये इस तरह एक जो है वो वाटर प्रूफ